भगवान अपने भक्तों के साथ जो भी लीला करते हैं ना, उनमें गंदगी मत देखना। इस भागवत में चोर भी हैं, इस भागवत में डाकू भी हैं, इस भागवत में बेश्या भी है, इस भागवत में व्यवसायी भी हैं, इस भागवत में महाराज पता नहीं लंपट भी हैं, राजा भी हैं, रानी भी हैं, साधु भी हैं, सब हैं, लेकिन ये इस संसार से अलग हैं। कैसे? कहा एक महात्मा जाता था, गली में आवाज सुनी किसी घर से, मैं घोड़ा खाऊंगा, मैं कहा हाथी खाऊंगा, बोला मैं ऊंट खाऊंगा। बच्चे लड़ रहे थे, महात्मा खड़ा हो गया, अभी 8 बज रहा है, ब्रेकफास्ट में किस घर में घोड़े हाथी बच्चे खाते हैं? अरे ये रावण का घर है क्या? जिस घर में 8 बजे छोटे छोटे बच्चे घोड़े हाथी खाते हैं, वहां के बड़े लोग क्या खाते होंगे? दरवाजा खटखटाया, एक मैया निकली, बोला मैया तेरे घर में बच्चे हाथी घोड़ा खाते हैं? बाबा पागल हो गया है क्या? ये परम वैष्णव का घर है महाराज, हम वैष्णव लोग हैं, कोई भी अवांछित चीज नहीं खाते। अरे बोला मैं अपनी कानों से सुना है तुम्हारे बच्चे बोल रहे थे घोड़े खाएंगे हाथी खाएंगे। अरे बाबा तू भी एकदम बावरा है। कल दीपावली थी ना, तो दीपावली के दिन हमारे यहाँ मिस्री के घोड़े बनते हैं, मिस्री की हाथी बनती है, मिस्री के ऊंट बनते हैं। तो ये सुबह बच्चे आपस में लड़ रहे थे कि हम घोड़ा खाएंगे, हम हाथी खाएंगे। नाम उसका भी घोड़ा है, नाम उसका भी हाथी है, पर उसमें न रक्त है, न हड्डी है, न चमड़े हैं, न खून है। मूंछ तोड़ो तब भी मीठा, पूंछ तोड़ो तब भी मीठा, टांग तोड़ो तब भी मीठा, हड्डी मांस यही है। ऐसे ही इस संसार में मनुष्य हम भी हैं। हम हैं जो प्रकृति के वशीभूत होकर के यहां भेजे गए हैं, हम हैं जो हड्डी और मांस और चमड़े के हैं, पर भागवत में जो हैं वो वही मिस्री के परम तत्व के लोग हैं। यहां कोई साधारण लोग नहीं, या यहां के वेश्या के बारे में भी बुरा मत सोचना। ये मत सोचना कि यहां बेश्या थी। ये सब ठाकुर के बंदे हैं, ठाकुर के एक्टर हैं, ठाकुर ने पिक्चर बनाया है। सबको जो जो रोल ठाकुर जी ने दिया है, सब उस रोल को निभा रहे हैं। इसलिए अपने भागवत और रामायण के पात्रों पर टिका टिप्पणी मत करो। तुम्हारे भीतर ये जो रावण दुर्योधन भरे हुए हैं, उनको निकालने का प्रयत्न करो। हम बैठ के इन पर टिका टिप्पणी कर रहे हैं। दुर्योधन ने अच्छा नहीं किया, रावण ने अच्छा नहीं किया, कुंभकर्ण को ऐसा नहीं करना चाहिए था, सुग्रीव 4 महीने तक क्यों नहीं राम जी की बात सुना? अरे बावरे, वो सब ठाकुर जी के बंदे हैं, उन्होंने पिक्चर बनाई है हमें तुम्हें सुधरने के लिए। तुम क्यों पड़े हुए हो भगवान को सुधारने पर? लोग कह रहे भगवान ने साड़ी क्यों चुराई? यहां की बेश्या भी भगवान है और भगवान ही को कह रहे भगवान ने साड़ी क्यों चुराई। ये तुम्हें बता रहे हैं कि तुमने जो वासना की साड़ी ओढ़ रखी है ना, जाओ किसी गुरुदेव के शरण में और कहो गुरुजी मेरे इस वस्त्र को हर लो यार, तब हम भी जरा ठाकुर का दर्शन कर पाए। इस भाव से इस भागवत का श्रवण करो, इस भाव से रामायण का श्रवण करो। तुम वासना की गादी पे बैठ के श्रवण करोगे तो कुछ नहीं सीख पाओगे। टिका टिप्पणी और करके चले जाओगे, बुरी बातें और करके चले जाओगे। आए थे हरि भजन को ओटन लगे कपास, आए थे ठाकुर की कथा सुनने, पाप और लेकर चले गए। वहां ऐसे हुआ। यहां सब दिव्य है। ये लीलाएं सिर्फ हमारे भीतर में, हमारे भीतर के उन दुर्वासनाओं को मिटाने का एक तरीका है। ये घटनाएं सब हुई हैं, नहीं हुई हैं ऐसा भी नहीं कहेंगे, लेकिन सब साहित्यिक हैं, कूट भाषा में लिखा हुआ है। मैंने पहले दिन बता दिया, एक ही बात को बार बार बताना भी ठीक नहीं, यही रह जाएंगे। आज भगवान की इच्छा हुई कि अब मैं उन गोपियों को, गोभी इंद्रियहि पिबती इति गोपी, जो समस्त इंद्रियों से सिर्फ श्री कृष्ण के रस का पान करती है, उसका नाम गोपी है। चाहे वो वशिष्ठ हो, चाहे वो चैवन्य हो, चाहे वो सूरदास हो, चाहे वो ललिता विशाखा हो, स्त्री पुरुष का भेद मत करना कि केवल स्त्री ही वहां गई थी। गोपी एक स्वभाव है, गोपी एक आचरण है, गोपी एक सिद्ध स्थिति है, गोपी एक स्टेज है। जैसे कहते हैं 3rd स्टेज का 4th स्टेज